शादी कर रही हूँ। भाई भाई भाई, तुम्हारी बंदी किसी और के साथ भाग गई। इग्नोर भैया। तुम में हम है, हम में तुम हो, तुमसे हम है, हमसे तुम हो, किस्मतों से मिलते हैं दो दिल यहाँ, हर किसी को नहीं मिलता। सुनना, बोल। गर्लफ्रेंड बन जा मेरी। नहीं, वाइफ बना रहे तो बोल। नहीं। सारे नरे हथियार कारतूस वर्गे मारे बहुत कैडी चोट हम भी दिल पे मरने लगे, तेरे रंग में रंगने लगे, जब से देखा तुमको सनम रातों में भी जगने लगे, रिमझिम से बरसातों में। क्यों तूने दिल तोड़ा, क्यों तूने यूं छोड़ा, क्यों तेरा भी रहे दिल को इंतजार, क्यों चली आती है, क्यों तड़पाती है। भाई कभी इश्क हुआ है? आज भी है। टूटा हुआ ओ वजन क्या हो गया ध्यान से? ओ उतरते ही ऐसे हैं। अबे क्या ढूंढ रहा है? मैं उस भगवान को ढूंढ रहा हूँ जिसकी कसम खा के लड़कियां बोलती हैं कि भगवान कसम मैं तुमको कभी नहीं छोड़ूंगी। मैं हिम्मत जुटा के आज तुमसे बोलना चाहता हूँ कि आई रियली लाइक यू, और मैं ना तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मैं तुमको रोज के रोज टिक्की खिलाऊंगा, चाय पिलवाया करूंगा, अपन टपरी पे चाय पीने चला करेंगे बढ़िया, अपनी किडनी बेच दूंगा मैं, लेकिन तुम्हें आईफोन X दिलवा दूंगा, रोज शॉपिंग करवा दिया करूंगा, बस तुम हाँ बोल दो यार एक बार। Listen, I have a boyfriend. हेलो हेलो, आवाज आ रही है यार? तुम बस हाँ बोल दो मेरे को एक बार। हाय हाय रे हाय ये लड़की, हाय हाय रे हाय, करती नादानियाँ क्यों पूछो तो हाय, करो दूर से छेड़खानी, ये लड़की है दीवानी, है दीवानी। हेलो दोस्तों, आप लोग अगर स्टेटस देख के पैसे कमाना चाहते हो तो दोस्तों मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उससे जाके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और वीडियो देखिए। वीडियो देखने पर आपको पैसा मिलेगा। टैटू तो दूर की बात है, मैं पेंसिल से नाम ना लिखूं। बात एक मुलाकात में, बात ही बात में, उनका यूं मुस्कुराना गजब हो गया, कल तक वो जो मेरे ख्यालों में थे। क्या हो गया बहन, क्या हो गया? तो जाना था ना। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? कोई भी मार के चले जाता है यार। ऐ खुदा, मैं दर्द सहन कर सकता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तू मेरी नसीब में सिर्फ दर्द ही लिख देगा। तुम्हें कभी किसी ने बताया कि तुम बहुत खूबसूरत हो? नहीं। होती तो बताता ना। मेरा महबूब किसे होरदा, कोई
ज्यादा है मेरा महबूब। तमल्ली हबीबी महताज लक इलैहि अलैहि min lak wala huwa lak kulli kun अपने हबीबी महताज लक तू जीने का सहारा मैनू तू क्यूटी लगदी है। अबे क्यूटी के स्पेलिंग गलत है, क्यूटी नहीं कुत्ती लिखा है। Oh, no. हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम ही हो। भैया पूछना कहाँ रह गए? अरे भाई कहाँ रह गए, जल्दी आ जाओ ना। क्या निकल गए? अच्छा वहां से निकल गए, ठीक है भाई। कहाँ से निकल गए भाई? भाई पचंकी से निकल चुके हैं, आ रहे हैं। वो पबजी खेल रहा है वो। ये मेरा मुझे हर दम ये पूछता, क्यों है मुझे तुझसे इतनी वफा। जब मेरे साथ थी वो मेरी खास थी वो, मेरी शूटर मेरा नशा मेरी घास थी वो। मनाली मनाली कव्वाली कव्वाली वो दिखती माधुरी जब पहने वो सारी। मेरे मुंह में है गाली वो मीठी ज़बानी वो गहरा समंदर में बह। जब मेरे साथ थी वो मेरी खास थी वो, मेरी शूटर मेरा नशा मेरी घास थी वो। मनाली मनाली कव्वाली कव्वाली वो दिखती माधुरी जब पहने वो सारी। मेरे मुंह में है गाली वो मीठी ज़बानी वो गहरा समंदर में बह। हम भी तुम पे मरने लगे, तेरे रंग में रंगने लगे। जब से देखा तुमको सनम रातों में भी जगने लगे। रिमझिम से बरसातों में जा उसे बता दे सच कह रहा है दीवाना, दिल दिल ना किसी से लगाना झूठे हैं यार। हम भी तुम पे मरने लगे, तेरे रंग में रंगने लगे। जब से देखा तुमको सनम रातों में भी जगने लगे। रिमझिम से बरसातों में सब झूठे झूठे वादे थे उनके, चल पीछे पीछे आया तू जिनके। वो पिया है ना वो पिया है ना। मैं यहाँ भी गई, मैं वहाँ भी गई, सोचा पल पल से मैं जहाँ भी गई, मैं यहाँ भी गई। नसीला नसीला तेरा नैना चुराई ले हमरा चैना, अब हमरे दिल में रहना। नसीला नसीला तेरा नैना चुराई ले हमरा चैना।